सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। सर्दियों का मौसम शुरू होते ही नज़ला, ज़ुकाम, सीने की जकड़न और बुखार जैसी तकलीफ़ भी साथ में ही शुरू हो जाती हैं। नाक का बहना मामूल की बात होती है। गले की खराश के साथ साथ बुखार और जिस्म में दर्द के मसाइल भी शुरू हो जाते हैं। इन मसाइल के लिए हम नित नई अद्वियात और एंटीबायोटिक दवाइयों का बेतहाशा इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर हम चंद घरेलू और देसी चीज़ों का इस्तेमाल करें तो बेहतरीन इलाज के साथ साथ हम साइड इफ़ेक्ट्स जैसे मसाइल से भी बच सकते हैं। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपके लिए चंद बेहतरीन घरेलू तरीके लाए हैं जो सर्दियों में आपको नज़ला, ज़ुकाम और सीने के मसाइल में बेहतरीन तहफ़्फ़ुज़ देंगी। दारचीनी का इस्तेमाल। बुखार और गले की तकलीफ़ दूर करने के लिए दारचीनी को सैकड़ों सालों से इस्तेमाल किया जा रहा है। मशरिकी ममालिक में पैदा होने वाली दारचीनी मगरबी सर्द ममालिक में सोने के भाव बिकती है। दारचीनी जरासीम को ख़त्म करने के लिए बेहतरीन दवा के तौर पर इस्तेमाल होती है। ये दर्द ख़त्म करने की भरपूर सलाहियत रखती है। शदीद सर दर्द की सूरत में दारचीनी को पीस कर इसका नीम गर्म लेप फ़ौरन सर दर्द ख़त्म करता है। बुखार, नज़ला और ज़ुकाम की सूरत में दारचीनी की चाय बनाएं और जब ये नीम गर्म हालत में हो तो इसमें थोड़ी सी शहद मिलाकर इस्तेमाल करें तो नज़ला, ज़ुकाम और बुखार में फ़ौरी आराम आ जाता है। लहसुन का इस्तेमाल। सर्दी के मौसम में अगर आपको गले की खराश और दर्द का मसला हो तो लहसुन को कूट कर इसकी चटनी बनाएं और रोटी के साथ खाएं। ये इतना मौसर नुस्खा है जो गले की खराबी, दुखन और सूजे हुए गुदूद को फौरी तौर पर ठीक करता है और बलगम का इखराज करता है। नज़ला, ज़ुकाम और खांसी के मसले की सूरत में लहसुन को पीस कर शहद के साथ खाएं तो ज़ुकाम और खांसी में फ़ौरी आराम आ जाता है। लहसुन के इस्तेमाल से दांत के दर्द में भी आराम मिलता है। अदरक, तुलसी और शहद की चाय। ठंडे मौसम में अगर बलगमी, खांसी, सीने की जकड़न, बुखार और जिस्म में दर्द जैसे मसाइल का सामना हो तो ताज़ा अदरक को पीसकर इसका रस निकाल लें। 1 चाय का चम्मच ये रस लेकर इसको नीम गर्म पानी में मिलाएं। साथ ही 1 चम्मच शहद और तुलसी के चंद खुश्क पत्ते भी मिला लें। ये एक बेहतरीन मशरूब तैयार हो जाएगा। इस मशरूब को दिन में 2 बार इस्तेमाल करें तो नज़ला, ज़ुकाम, बुखार और सीने की तकलीफ़ में फ़ौरी आराम आ जाएगा। शहद और लीमू का इस्तेमाल। नज़ला, ज़ुकाम और बुखार की सूरत में 1 कप नीम गर्म पानी में 1 चम्मच लीमू का रस और 1 चम्मच खालिस शहद मिलाकर दिन में 2 से 3 मरतबा इस्तेमाल करें तो फ़ौरन आराम आ जाएगा। शहद में जरासीम ख़त्म करने की भरपूर सलाहियत होती है, जबकि लीमू में मौजूद विटामिन सी आपकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत में इजाफ़ा करके बीमारियों के ख़िलाफ़ लड़ने में मदद देता है। पानी और भाप का इस्तेमाल। ठंडे मौसम में जरासीमों से बचने का बेहतरीन तरीका गर्म पानी से भाप लेना है। नज़ला और ज़ुकाम की सूरत में अक्सर नाक बंद रहती है जिससे हर वक्त तबीयत भारी सी रहती है। रात को सोने से पहले किसी बड़े बर्तन में पानी डालकर इसमें नमक मिलाएं और उसको गर्म करें, फिर सर पर तौलिया रखकर ये भाप लें। ऐसा करने से बंद नाक और गला खुल जाएगा और फौरी आराम आ जाएगा। भाप लेने के फ़ौरन बाद सो जाना ज़्यादा फ़ायदा देता है। अगली सुबह जब आप सोकर उठेंगे तो आपको तबीयत काफ़ी पुरसकून और आरामदेह महसूस होगी। दोस्तों, अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।